हेलो एवरीवन, मैं हूं सुहानी। मौसम के बदलाव के साथ कई प्रकार की बीमारियां होने लगती हैं। जो नॉर्मल बीमारियां होती हैं वो है सर्दी, जुकाम, खांसी। ठीक है, तो हमें उसका इलाज कैसे करना है। आज मेरे पास एक कमेंट आया कि इसके बारे में हमें बताइए। कई दिनों से इसके कमेंट आ रहे थे कि बड़ों को सर्दी, जुकाम, खांसी हो जाए तो क्या करें। इसलिए आज मैं आपके सामने कुछ टिप्स लेकर आई हूँ। उस टिप्स को यूज करने से कोई भी साइड इफेक्ट आपको नहीं होगा। नंबर 1, गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के लिए आप गेहूं की भूसी का भी यूज कर सकते हैं। आपको क्या करना है, 10 ग्राम गेहूं की भूसी लीजिए और 5 लौंग और थोड़ा सा नमक मिलाकर उसे पानी में मिला लीजिए और उसे उबाल लीजिए। उबालने से आपको उबालने के बाद खूब गाढ़ा हो जाए, उसके बाद आपको उसका अच्छे से काढ़ा बना लेना। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिले। मेरी सेकंड टिप है तुलसी। तुलसी में काफी लाभदायक गुण होते हैं। तुलसी में काफी उपचारी गुण होते हैं जो फ्लू और जुकाम से आपको बचाती है। आपको करना क्या है, तुलसी की पत्ती लीजिए और कम से कम 5 ग्राम के समथिंग आप पत्तियां ले लीजिए। उसे पानी में उबाल लीजिए और उसमें अदरक क्रश करके अच्छे से कूट कर क्रश करके आप उसे पानी में डाल दीजिए और उसमें लौंग भी मिला सकते हैं। अच्छे से उसे 20 मिनट तक उसे खदकने दीजिए। सिम गैस कर दीजिए और काफी देर तक उसे खदकने दीजिए। उसके बाद आप उसमें काढ़ा हो जाता है, वो काढ़ा बन जाएगा तो वो काढ़ा पिया नहीं जाता है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, उसमें थोड़ी सी चीनी मिला सकते हैं मिठास के लिए, ताकि वो आसानी से पिया जा सके। फिर आप इसको आधा आधा कप लेकर उस पानी को आप गरम गरम गुनगुना सा करके दिन में 3 बार आप पिए। उस पानी से आपको बहुत इफेक्ट पड़ेगा, बहुत आराम मिलेगा। ये तो थी मेरी 2 टिप्स। मैं ज्यादा टिप्स नहीं लेके आई क्योंकि लोग इतना ही कर ले यही काफी। मैं बिल्कुल रामबाण टिप्स लेकर आती हूँ और यूज करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कैसी लगी आपको मेरी टिप्स। और भी अगर कोई और आपके पास क्वेश्चन हो तो वो मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अगर हाँ, आप सब मेरे लाइफ के बारे में, मेरे बारे में अगर जानना चाहते हैं या मैं कोई नया ब्लॉग बनाऊं आप लोगों के लिए, तो प्लीज मुझे आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, जिससे कि मैं आप सबके सामने अपनी लाइफ के बारे में शेयर कर सकूं। जी, थैंक यू।